अंग्रेजी शब्द बींग की उत्पत्ति संस्कृत मूल भू से हुई है। भू का अर्थ होता है वह जो बढ़ता है। जो कुछ भी बढ़ता है वह ईश्वर है। वृक्ष बढ़ते हैं, पक्षी बढ़ते हैं, पत्थर भी बढ़ते हैं। जो कुछ भी बढ़ता है वह ईश्वर है और सब कुछ अपनी गति से बढ़ता है। याद रखो, होने की जड़ बींग शब्द भू है। यह सिर्फ इतना साधारण अर्थ रखता है जो सांस लेना है, जो बढ़ता है, जिसमें जीवन है। चाहे वह कितना भी आदिम, कितना भी मूलभूत क्यों ना हो, सब कुछ शामिल है। इस विचार को गहराई से समझते हैं। भू का अर्थ हमें जीवन की व्यापकता और इसकी अनंत संभावनाओं की याद दिलाता है। हमारे आसपास की हर चीज जो विकास की प्रक्रिया में है वह ईश्वरीय है। ये दर्शाता है कि जीवन में विकास और बढ़ोतरी निरंतर है और हर छोटी से छोटी चीज में भी दिव्यता की उपस्थिति होती है। वृक्षों को देखिए जो धरती से अपना आहार लेकर आकाश की ओर बढ़ते हैं। पक्षियों को देखिए जो अपने पंखों की मदद से उड़ान भरते हैं और अपने आकार में वृद्धि करते हैं। यहाँ तक कि पत्थर भी जो धीरे धीरे अपने आकार और रूप में परिवर्तन करते हैं, विकास की इस प्रक्रिया का भाग है। क्या तुम देख सकते हो कि तुम भी इस भू का हिस्सा हो? तुम भी बढ़ रहे हो, विकसित हो रहे हो, अपने आप में दिव्यता को समेटे हुए हो। हम सभी का विकास अपनी गति से होता है, लेकिन ये निरंतर होता है। हमारी यात्रा में विकास का ये सिद्धांत हमें प्रेरित करता है कि हम हर पल में जीवन की दिव्यता को महसूस करें और समझें कि हमारा हर एक कदम हमें उस अनंत संभावना की ओर ले जा रहा है जो हम हैं। अपने जीवन में भू के इस दिव्य संदेश को जियो। अपने आप को विकास की इस यात्रा में खुलकर समर्पित करो और जानो कि हर एक क्षण, हर एक सांस तुम्हें उस दिव्यता की ओर भी करीब ले जा रही है जो तुम हो। प्रणाम।